बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। आज के सबक में हम उर्दू हरूफ तहज्जी के दूसरे हर्फ बे के हवाले से चंद बातें जो हैं वो सीखेंगे। तो आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ तलबा, यहाँ पर इब्तिदा में बे की 3 सूरतें जो हैं वो बयान की गई हैं। नंबर 1 पे बे की जो है वो शक्ल है, नंबर 2 पे बे का नाम है और नंबर 3 पर बे की आवाज़ है, जैसे बे ज़बर बा। और चौथे नंबर पर अज़ीज़ तलबा जो बे के हवाले से चीज़ हम सीखेंगे वो है बे उर्दू, फ़ारसी और अरबी का दूसरा और हिंदी का 23वां हर्फ है। 5वें नंबर पे बे जिन्स के एतिबार से मुअन्नस है और 6ठे नंबर पे है हिसाब अबजद में बे के 2 अदद मुकर्रर हैं। अरबी में बे का तलफ़ुज़ जो है वो बा अदा किया जाता है। और 8वें नंबर पे हम बे के हवाले से सीखेंगे कि ये कमरी हर्फ है। इसी अलावा ये था हमारा आज का सबक। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अल्लाह हाफ़िज़।